नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स और मैं हूं रंजीत। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही साथ जो बेल आइकन है जरूर दबाएं, से जो आने वाला वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो दोस्तों जैसा देख रहे हैं हमारे सामने एक सिरप है, रेक्सकॉप सिरप। दोस्तों ये प्यूरिका कंपनी की आती है और इसकी जो 100 ml की कीमत है आपका 119 रुपए है। और उसके अंदर जो कंपोजिशन है आपको क्लोरोफेनारामाइन और कोडीन फॉस्फेट होता है। दोस्तों ये एक्चुअली जो है कफ सिरप है जो आपको ड्राई जो खांसी होती है उसमें काम आता है। आपको किसी भी तरीके से एलर्जी की खांसी और कैसी पुरानी से पुरानी खांसी हो उसमें काफी फायदेमंद होता है, काफी इफेक्टिव सिरप है। आप इसे 2-2 चम्मच दिन में 3 बार ले सकते हैं। लेकिन ये जो मेडिसिन है काफी एक तरह से बैंड मेडिसिन कह सकते हैं आप। ये आपको बिना डॉक्टर की सलाह के आपको ये दवाई जो है मिल नहीं सकती, क्योंकि इसके जो फायदे तो बहुत, लेकिन साथ साथ में कई तरह के नुकसान है। इसे लोग यूज कम और मिसयूज जो है इस टाइम ज्यादा कर रहे हैं। कई लोग इसको देखा जाता है कि इसको नशे की तरह इस्तेमाल किया जाता है। दिन में एक मतलब कई लोग जो है दिन में 3-3, 4-4 कप सिरप जो है एक साथ पी जाते हैं, जो कि काफी नुकसानदायक है। यानी कि वो जो है इसको एज ए अल्कोहल यानी कि नशे में इसको यूज किया जाता है। तो इसे जो है बिना डॉक्टर की सलाह से आपको किसी मेडिकल स्टोर पे नहीं मिलेगा। यह एक प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन है। अगर आपके पास इसका जो प्रिस्क्रिप्शन है अगर है तो आपको ये आसानी से अवेलेबल है। और ये इसके जो फायदे हैं, इसके फायदे बहुत ही गजब के हैं। कितनी भी पुरानी से पुरानी आपकी खांसी हो, सूखी खांसी हो, एंटी एलर्जिक वाली खांसी हो, मतलब कहने का मतलब किसी भी तरीके की खांसी हो तो इसमें काफी कारगर साबित होता है। आपको पीते ही आपको पहले दिन से ही रिलीफ हो जाता है। इसको जो डोजेज होता है आपको 10 ml दिन में 3 बार लेना होता है। आप इसे 4-5 दिन तक मैक्सिमम इसे ले सकते हैं। आप देखेंगे आपकी जो भी खांसियां हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और इसके जो 12 साल से जो छोटे जो बच्चे हैं उसको बिल्कुल न दे। साथ ही साथ जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको भी ये जो सिरप है नहीं दी जा सकती। साथ ही साथ अगर आपको इस तरीके की मेडिसिन या किसी तरह की एलर्जी है तो भी आप इस मेडिसिन को आप नहीं ले सकते। तो दोस्तों यह रहा इसके फायदे और नुकसान की बातें। थोड़ी नुकसान की बातें और कर लें। अगर आप ये मेडिसिन अगर ज्यादा लेते हैं तो इसमें कई तरह के जैसे लोगों को कॉन्स्टिपेशन की शिकायत आ जाती है, हेडेक की प्रॉब्लम हो जाती है, और भी कई तरह की जो दिक्कत है वो होना शुरू हो जाता है। इसमें एक और दिक्कत आती है, इसमें ड्रोजिनेस होने लगता है, यानी कि नींद आती है। वैसे तो कोई भी कफ सिरप हो उसमें थोड़ी नींद आती है, लेकिन इसमें जो है आपको ज्यादातर नींद आने की शिकायत होती है। तो अगर आप ड्राइविंग करते हैं या कोई भी ऐसा काम जो करते हैं तो उसमें इस दवाई को आप दिन में न लें। अगर ज्यादा नींद आती है तो इस दवाई को बिल्कुल लेना बंद कर दें। तो ये रहा इसके बारे में जानकारी। तो अगर आपको मेरी जानकारी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब बिल्कुल करें, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं, और जो आपके जानने वाले हैं उसके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। तो आपने वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।